ये बंदा इस पेड़ के नीचे सो रहा था, लेकिन वहां पर लगी मधुमक्खियों ने उस पर हमला कर दिया और उसे बहुत दर्द होने लगा। इसलिए वह जल्दी से हॉस्पिटल चला गया और वहां डॉक्टर से कहा, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, प्लीज मुझे ठीक कर दो। और तब डॉक्टर ने आग से मधुमक्खियों को हटा दिया और एक चिमटी से कीड़ों को निकालने लग गए और एक स्प्रे से सभी कीड़ों को हटा दिया और वहां पर हो रही गंदगी को एक कपड़े से साफ कर दिया और एक छुरी से मधुमक्खी के छत्ते को काट कर निकाल दिया और उसके सिर पर पट्टी बांध दी और कुछ समय बाद वह ठीक हो गया।